डिफरेंस बिटवीन फर्स्ट हार्ट साउंड और सेकेंड हार्ट साउंड। फर्स्ट हार्ट साउंड में देखें तो इस पर क्या होता है, आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन और इरेक्शन पीरियड चलता है, और सेकेंड में होता है प्रोटोडायस्टोल एंड आइसोमेट्रिक रिलैक्सेशन। इस पे होता है क्लोज ऑफ द एवी वॉल्व, और इस पे होता है क्लोज ऑफ द सेमिलुनर वॉल्व। इसका टाइम ड्यूरेशन 0.11 से लेकर 0.17 सेकेंड, और इसका होता है 0.10 से लेकर 0.14 सेकेंड। ये लॉन्ग ड्यूरेशन को होता है, सॉफ्ट होता है, लो पिच का होता है, और ये रिजेंबल लाइक लव। ये शॉर्ट ड्यूरेशन को होता है, शार्प होता है, हाई पिच का होता है, और रिजेंबल लाइक डब। इस पे आर वी फॉर्म होती है, इस पे टी वी फॉर्म होती है। ड्यूरिंग सिस्टॉल ऑफ द हार्ट एंड ड्यूरिंग डायस्टॉल ऑफ द हार्ट, ये पंप को ब्लड को पंप करता है, ये ब्लड को फिल करता है। इस पर वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन होता है, और इस पर वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन होता है। तो दिस इज ऑल अबाउट डिफरेंस बिटवीन हार्ट साउंड फर्स्ट एंड सेकेंड।